أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محترم ناظرین السلام علیکم میرا نام ہے محمد زہیر حیدر اور آپ دیکھ رہے ہیں سیرت لائبریری یوٹیوب چینل آج ہم ایک اسپیشل ایپیسوڈ ریکارڈ کریں گے جو کہ ہوگی میلاد پاک کے حوالے سے یعنی 12 ربیع الاول کے حوالے سے تو چلتے ہیں آج کی نشست کی جانب جی جا صاحب کیسے ہیں زہیر میں بالکل ٹھیک آج 12 ربیع الاول ہے اس دن کو اس کائنات میں بڑی عزت حاصل ہے کچھ تاریخ دانوں کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 9 ربیع الاول کے پیدا ہوئے کچھ کے مطابق 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے اور کچھ تاریخ دان کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 17 ربیع الاول کو پیدا ہوئے اگر مجھے پوچھے تو 9, 12 یا 17 ان میں سے کوئی بھی تاریخ سمجھی جائے کمال تو یہ ہوا کہ اللہ نے اپنا محبوب دنیا میں بھیجا ہماری ہدایت کے لیے اگر آپ اس کائنات کی ابتدا پہ جائیں تو اللہ کریم نے تمام روحوں سے ایک عہد لیا ایک وعدہ لیا جسے عہد الست کہتے ہیں اللہ کریم نے پوچھا کہ میں تمہارا رب نہیں تو تمام ارواح نے جواب دیا آپ ہمارے رب ہیں الست بربکم قالوا بلا اللہ کریم نے کہا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں سب بولے کیوں نہیں اللہ کریم نے اس وقت تمام انبیاء کی ارواح کو بھی جمع کیا اور ان سے ایک اور عہد لیا اور ان سے وہ عہد لیا کہ اگر تمہارے زمانے میں کوئی نبی یا رسول آئے جو تمہیں میرا پیغام پہنچائے میری آیات سنائے میرا حکم بتائے تو اس کی پیروی کرنا اور اس کی مدد کرنا تو رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کے آخری نبی اور رسول ہیں آپ کے بعد نہ کوئی نبی آیا نہ آ سکتا ہے نہ آئے گا اللہ کریم نے جب دنیا بسانے کا ارادہ کیا تو ایک حدیث قدسی ہے اللہ کریم نے فرمایا کہ میں نے چاہا کہ میں رب محمد کے طور پہ پہچانا جاؤں ایک اور روایت ملتی ہے کہ اللہ کریم نے فرمایا کہ اے محبوب اگر میں آپ کو تخلیق نہ کرتا تو میں یہ آسمان اور زمین نہ بناتا سو اسی انہی وجوہات پہ رسول اللہ کو وجہ تخلیق کائنات کہا جاتا ہے اب آپ ذرا غور کریں کہ اللہ کریم جنہیں وجہ تخلیق کائنات کہہ رہا ہے جنہیں انبیاء کا سردار امام المرسلین سید الانبیاء اور جب وہ آئے ہیں تو اس کائنات کے لیے کتنی بڑی خبر ہے کتنا بڑا موقع ہے جس کے لیے کائنات بسائی گئی دنیا بسائی گئی اس کا آنا اس کے بغیر کسی تمثیل نسبت کے اگر ایک شادی کا آپ کانسیپٹ یا موقع دیکھیں تو دلہا یا دلہن سب سے امپورٹنٹ ہوتے ہیں اگر اس شادی میں دلہا نہ آئے یا دلہن موجود نہ ہو تو وہ شادی نہیں ہوگی نا بیکاز دے آر دا چیف گیسٹ دے آر دا موسٹ امپورٹنٹ پیپل آف دیٹ ایونٹ تو اس کائنات کے لیے سب سے بڑا ایونٹ یہ ہے کہ جس کے لیے کائنات تخلیق دی گئی وجہ تخلیق کائنات ان کا دنیا میں تشریف لانا یہ تو طے نا کہ سرکار ربیع الاول میں تشریف لائے اگر اختلاف ہے تو دنوں کا اختلاف ہے اور دوسری جس بات پہ تمام تاریخ دان متفق ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن تشریف لائے سو پیر کا دن اور ربیع الاول باقی اس کے بعد کی کیلکولیشنز ہیں یا ریکارڈ ہے کچھ ریورس کیلکولیٹ کرتے ہوئے پیر کے دن کی تاریخ نکالتے ہیں جی تو وہ کہتے ہیں 9 ربیع الاول ہے 17 ہے 12 ہے یا کچھ کہتے ہیں کہ ہم نے روایات میں یاد رکھا ہمیں روایات میں بتایا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں کب تشریف لائے بٹ یہ بات طے ہے کہ پیر کا دن تھا ربیع الاول تھا اور سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم یکم فیل کے پہلے سال میں دنیا میں تشریف لائے یکم عام الفیل میں عام سال فیل ہاتھی والا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے سے 55 دن پہلے ابرہا بیت اللہ کو تباہ کرنے کی نیت سے ہاتھیوں کی فوج لے کر آیا اور وہ مکہ میں داخل نہیں ہو سکا تو محبت کرنے والے کہتے ہیں
कि अबरहा के मक्का में दाखिल ना हो सकने की वजह रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि आप सैयदा आमना के घर में आपकी गोद में थे और 55 दिन बाद आपने तशरीफ लाना था, तो अल्लाह करीम ने आपकी बरकत से अबरहा को ये अंजाम से दोचार किया जो सूरे फील में बताया जाता है। अब ये तो होगी बात इस दिन की, पीर का दिन रबीउल अव्वल की। सबसे बड़ी बात यह है कि रसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करने के आए थे। अल्लाह ने अपने महबूब को हमारे दरमियान क्यों भेजा? अच्छा, एक और चीज़ कुरान करीम में बड़ी खूबसूरत मिलती है, अल्लाह करीम ने इस कायनात में बेहिसाब नेमतों से हमें नवाजा। ये ऑक्सीजन हम सुबह शाम सांस ले रहे हैं और इस सांस की हमारी कोई कॉस्ट नहीं है। अगर खुदा न खास्ता हमारा कोई अजीज बीमार हो जाए और हमें ऑक्सीजन का सिलेंडर लेना पड़े या मशीन खरीदनी पड़े, तो अंदाज़ा होता है कि कितनी महंगी चीज़ हम बगैर किसी कॉस्ट के एंजॉय कर रहे हैं। अब वालदेन, बहन भाई, रिश्तेदार, खाने पीने की चीज़ें, बारिश, रात, दिन। अल्लाह करीम सूरह रहमान में फरमाता है ना, फबी अला रबी कुमातु कज़िबान, और तुम मेरी किस किस नेमत को जुटलाओगे। यानी इतनी नेमतें अल्लाह ने दी हैं कि कायनात इसको एक्सप्लोर से एक्सप्लोर करती जा रही है, एक्सप्लोर से एक्सप्लोर करती जा रही है और ख़त्म होने का नाम नहीं लेती। बड़ा खूबसूरत एक शेर है, ये कायनात अभी ना तमाम है शायद, ये कायनात अभी ना तमाम है शायद कि आ रही है दमादम सदाए कुन फयकून। एक से एक नई चीज़ निकल रही है। अच्छा, हम ये समझते हैं कि हमने नया इल्म दरियाफ्त कर लिया, हम ये समझते हैं कि हमने नई चीज़ ढूंढ ली। मालिक ने तो इस कायनात बनाते हुए इरादा किया था कुन, और खुद ही फरमाता है फयकून, और वो हो गई। सो इस कायनात के रब के लिए इन सब चीज़ों की तख्लीक देना करना कोई मुश्किल नहीं है। सो हम जो इल्म और नेमतें, अच्छा, अल्लाह किसी नेमत का एहसान नहीं जताता, वो मालिक किसी अपनी नेमत का, किसी मेहरबानी का, किसी रहमत का एहसान नहीं जताता। बट एक बात का अल्लाह करीम एहसान जताता है कि मैंने तुम्हारे दरमियान अपना रसूल भेजा, मैंने तुम्हें अपने महबूब से नवाजा। सो ये अल्लाह करीम कहते हैं मैंने तुम पे एहसान किया। ये इतनी बड़ी बात है कि इस कायनात का रब इसे ओन करके जता रहा है, समझा रहा है, बता रहा है, इम्पोर्टेंस असर्ट कर रहा है। तो रसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने का मकसद क्या सिर्फ ये था कि आप दुनिया में तशरीफ लाएं, क्योंकि कायनात आपके लिए बनाई गई है, तो आप तशरीफ लाएं, दुनिया को पता चल जाए कि आपकी वजह से कायनात बनाई गई थी, सारे लोग हैं जी वाह जी वाह, ये वो अजीम तरीन इंसान है, अजीम तरीन हस्ती है, नबियों के नबी, नबियों के सरदार हैं, जिनकी जिनके लिए या जिनकी वजह से ये कायनात बसाई गई। बड़ा मशहूर बचपन में हम शेर सुनते आए हैं ना, मोहम्मद ना होते खुदाई ना होती, खुदा ने ये दुनिया बनाई ना होती। ये मुख्तलिफ जबानों में है, फारसी में भी बिल्कुल इसी मजमून का शेर मिलता है। अब सालन मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के दिन, अगेन मैं कह रहा हूँ, वो चाहे 9 रबीउल अव्वल हो, 12 हो या 17 हो, हम अमूमी तौर पर दुरूद शरीफ की महाफिल मुनक्किद करते हैं, महफिल नात मुनक्किद करते हैं, कुरान करीम की तलावत करते हैं, रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के औसाफ बयान करते हैं, सिफतें, खूबियाँ, आपकी ज़िंदगी के बारे में बातें करते हैं कि आपने ज़िंदगी कैसे गुजारी, आपने क्या मुश्किलात उठाईं, आपने क्या क्या हमारे लिए हिदायत का सामान मुहैया किया। ये सारी बातें बिल्कुल दुरुस्त हैं, इसमें कोई, बट कमाल है इस दिन को याद रखने का। रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस मकसद के लिए आए थे, क्या हम वो पूरा कर रहे हैं? क्या हम इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं? क्या हम सच बोल रहे हैं? क्या हम कमज़ोर का साथ दे रहे हैं? कहीं हम लोगों के साथ जुर्म तो नहीं कर रहे? क्या हम अपने मुलाजमों के का हुकूक का ख्याल करते हैं या सिर्फ उनका इस्तेहसाल करते हैं? क्या हमें सिर्फ ये फिक्र रहती है कि मैं, मेरा घर आसानी में आ जाए, मेरे मुलाजिम जिंदा रहें या नहीं, ये मेरा प्रॉब्लम नहीं है। मेरे बहन भाई कहाँ रह गए और मैं कितना आगे निकल गया, इसबाब में, इल्म में, मामलात में,
मुझे चाहिए मैं अपने बहन भाइयों को भी अपने साथ, अपने दोस्तों को भी अपने साथ, अपने हमसायों को भी अपने साथ लेके चलूँ। क्या मैंने अल्लाह के हुक्म जो रसालत माँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताए उन पे अमल कर रहा हूँ? क्या उनका ख्याल कर रहा हूँ? अगर मैं ये नहीं कर रहा तो फिर मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की सिर्फ खुशी मना रहा हूँ, जिस मकसद से वो आए वो भूल रहा हूँ। तो हमें ये दिन, ये महीना बुनियादी तौर पे याद दिलाता है कि रसालत माँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने हमारी हिदायत के लिए भेजा, और वो जो तमाम सख्तियाँ, परेशानियाँ, तकलीफ़ों से सरकार गुजरे। ज़ाहिर मैं बात कर रहा था इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम ने जब बैतुल्लाह की तामीर की तो दुआ मांगी कि अल्लाह इन में इन्हीं में से एक रसूल भेज जो इन्हें तेरी आयतें तलावत करके सुनाए, तेरा कलाम सुनाए बताए, और उस हुक्म में, कलाम में ज़ाहिरी और छुपे हुए उलूम भी बताए, इन्हें पाक साफ करे। ये दुआ अल्लाह करीम ने कबूल की, लेकिन सरकार उस दुआ के 4000 साल बाद दुनिया में तशरीफ लाए। अब यहाँ एक बड़ी समझने की चीज़ भी है, हम दुआ मांगते हैं ना तो हथेली पे सरसों जमाते हैं कि हमने अभी दुआ मांगी और जब मैं नीचे उतरूं या ऊपर वाले फ्लोर पे जाऊं तो मेरी दुआ कबूल की हो जाए। अल्लाह की अपनी हिकमतें हैं, अल्लाह के वो परगुजीदा बंदे जिन्हें अल्लाह करीम अबुल अंबिया बनाता है, जिनके बाद तमाम नबी, तकरीबन 4000 नबी बनी इसराइल में और नबियों के सरदार बनी इस्माइल में तशरीफ़ लाते हैं, सारे इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के आने के बाद जितने इल्हामी दीन आए उन तमाम में इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मुकाम एक जैसा ही है। यानी जो अहमियत मुसलमान जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देते हैं वही मसीही देते हैं, वही यहूदी देते हैं, और अगर इनके दरमियान कोई और दीन आया तो वो इल्हामी दीन, तो वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को वही मुकाम देते हैं। और इन सब अधियान को, क्रिश्चियनिटी, जुडाइज्म, इस्लाम को इब्राहिमिक रिलीजन्स, दीन इब्राहिमी भी कहते हैं, मिल्लत इब्राहिमी भी कहते हैं जी, दीन हनीफ भी कहते हैं। तो उनकी दुआ अल्लाह करीम 4000 साल बाद कबूल कर रहे हैं, हम कितनी जल्दी बेसब्री हो जाते हैं। सो मैं जो समझता हूँ 12 रबीउल अव्वल, 9 रबीउल अव्वल, 17 रबीउल अव्वल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ़ आवरी या पैदा होने का दिन, वो बहुत खूबसूरत है। मोहब्बत से हम उन्हें नजराना पेश करें, दुरूद का, कुरान करीम का, सलाम का, जिक्र का, ये एक पहलू है। इससे बड़ा पहलू वो है इस दिन का कि रिसालत माँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमें बता कर गए हैं उस पर अमल करें, जिससे मना करके गए हैं हम रुकें। मैं आपको रिसालत माँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी दुनिया से तशरीफ ले जाने के वक्त के आखिरी 2 डायलॉग वो क्या है। एक में आप फरमाते हैं नमाज, ये आखिरी अल्फाज है सरकार के, और दूसरे में फरमाते हैं तुम्हारे गुलाम। आज के ज़माने में मुलाजिम, उस ज़माने में गुलाम, यानी सरकार को फिक्र किसकी है? आखिरी लम्हों में अपना पूरा मकसद, मिशन, अल्लाह का दिया हुआ टारगेट, अल्लाह की दी हुई टास्क, इस कायनात के सबसे बड़े नबी और रसूल, इस कायनात की तखलीक की वजह फिक्र किसकी है? नमाज की। नमाज और गुलाम, कमजोर की। हमें, अगर हमने ये मैसेज अडॉप्ट कर लिया तो हमने सरकार की विलादत का शौक, मोहब्बत, खुशी पूरी कर ली। और अगर मैंने सिर्फ बाकी काम किए जो नजर आते, तो मैंने सिर्फ खुशी का इजहार किया, उनका मकसद नहीं पूरा किया। मकसद ज्यादा बड़ी चीज है सिर्फ खुशी दिखाने या करने से। ज़ियाफ़तें करें, जरूर करें, मेरे घर बेटा पैदा होता है तो मैं बड़ी खुशी से मिठाई बांटता हूँ, दोस्तों को बुला के दावत देता हूँ, जरूर कीजिए, कायनात के सरदार के लिए सब कुछ कीजिए। बट वो ना भूलिए कि वो आए क्यों और जिंदगी में किया क्या। अगर हम उसको फॉलो कर लें तो फिर हमने वाकई कमाल किया। आई होप कि मैं, आप, हमारे सुनने वाले, देखने वाले सब इस पैगाम को समझें और इस पे अमल करें, सरकार की मोहब्बत में, आपकी अतात में, अल्लाह की अतात है। अल्लाह खुद फरमाता है कि अगर तुम चाहते हो कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो मेरे रसूल की अतात करो, कुरान करीम कह रहे हैं।
मैं तुमसे मोहब्बत करने लग जाऊंगा। एक तरफ ये है कि मैं अल्लाह से मोहब्बत चाहता हूँ, दूसरा अल्लाह कहता है कि मैं उल्टा तुमसे मोहब्बत करने लगूंगा अगर तुमने रसूलुल्लाह की अताअत की तो। आज के लिए जी नाज़रीन, ये थी हमारी आज की खसूसी नशस्त। मिलते हैं आपसे अगली नशस्त में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।